जगह, ठीक है। यहाँ पर आपको कई सारे जो ऑप्शन जो है ब्लूटूथ के थ्रू यहाँ है और इंटरनेट टेथरिंग है, तो आप इसमें कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट। मेरे टीवी में भी यहाँ पर ये चलने लगा है और अभी यहाँ पर जो आपके स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा जो मेरा वीडियो है वो यहाँ पर भी चल रहा है। और देखिए यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर फास्ट करूँगा और मेरे टीवी में भी वहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर फास्ट हो चुका है, ठीक है। टाइमिंग भी यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से। और इसको चाहो यहाँ हे गाइस व्हाट्सअप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पे। और आपने अभी तक हमारे YouTube चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कि दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूँ एक बेहतरीन सा तरीका जहां पर आप अपने एंड्रॉयड टीवी अथवा कोई भी टीवी हो, यानी कि आपकी नॉर्मल एलईडी टीवी है, यहाँ पे अगर आप अपने मोबाइल की कुछ जो चैनल्स हैं या तो अपने मोबाइल की पिक्चर्स जो भी हैं वगैरह। मेरे पास तो भी यहाँ पर वन प्लस का जो फ़ोन है, तो सिंपली मैंने अपने कई सारे मेरे घर में काफ़ी सारे मोबाइल, उन सभी से मोबाइलों से मैंने अपने मोबाइल को कनेक्ट किया और यहाँ पर मैंने अपना पूरा यूट्यूब या हुआ जैसे फेसबुक हुआ और सारा कुछ मतलब पूरा टीवी में देखने को मिलने वाला था। तो इसी प्रकार से आज की इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल डालने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल के जरिए किस प्रकार से अपने टीवी को कनेक्ट करोगे और बहुत ही आसानी और इजी वे में, ठीक है। कोई ज़्यादा इसमें दिक्कत की बात नहीं, आपके पास एक यानी एक डाटा केबल रहनी चाहिए और एक मोबाइल होना चाहिए जिस मोबाइल को आपको टीवी में प्रकाशित करना है और आप आसानी से ये कर सकोगे। बहुत ही ईजी है, जी हाँ, ये आप समझना। आप इस वीडियो को आखिर तक देखोगे आपको पूरी डिटेल्स मिलने वाली है। कोई भी अगर वीडियो आपको किसी भी वीडियो को देखने की जरूरत नहीं है, ये वीडियो आपको आखिर तक वॉच करना होगा। मैं आपको पूरा लाइव बिल्कुल प्रूफ दिखाने वाला हूँ कि मैं अपनी इस नॉर्मल एलईडी टीवी में कैसे मैं अपना जो टीवी का जो चैनल्स है यानी जो अपने मोबाइल की जो पिक्चर्स वगैरह वो अपने टीवी में कैसे मैं दिखाता हूँ और आपको भी मैं लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ। तो भाई लोग, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे टेक्निकल डीटीएच यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन दी गई है, वहाँ पर आपको डीडी फ्री डिश के रिलेटेड जानकारी मिलने वाली है। तो आज की यह वीडियो टॉपिक यही है कि अभी मैं कैसे अपने मोबाइल के सभी फंक्शंस को, यूट्यूब हुआ, फेसबुक, कुछ भी हुआ, मैं आपको लाइव अभी टीवी पे डाटा केबल के थ्रू मैं आपको लाइव अटैच करके दिखाने वाला हूं। तो बिना किसी देरी की चलिए आइए आपको बढ़ते आपको लिए चलते अपने टेलीविजन स्क्रीन की ओर और बैक कैमरा से मैं आपको पूरा एकदम ए टू जेड एक एक स्टेप समझाता हूं कैसे आपको सेटअप करना होगा, कौन कौन सी आपके उसमें जो सेटिंग है वो आपको करनी है जिससे आपका जो मोबाइल का जो सिस्टम है आपको टेलीविजन में देखने को मिलेगा। तो चलिए लेट गेट स्टार्टेड, आपको लिए चलते अपने बैक कैमरे की ओर, वहां से मैं आपको पूरा डिटेल्स जो है देते हैं इसके बारे में। तो अभी देख सकते हो यहाँ पर जो मेरे एलईडी टीवी है और यहाँ पर मेरे एयरटेल का जो सेटअप बॉक्स है वो यहाँ पर लगा हुआ है। और अभी मैं आपके सामने बिल्कुल लाइव अभी अपने टीवी में जो है मैं चैनल्स आपको चला के दिखाने और सबसे पहले यहाँ पर टीवी के पीछे देख सकते हो आपको यहाँ पर वायर जो है देखने को मिल रहे होंगे। तो अभी यहाँ पर मेरी टीवी दरअसल गंदी है और यहाँ पर काफ़ी दिन से मैंने इसको साफ नहीं किया है। तो अभी यहाँ पर आपको यहाँ पर जो USB का पोर्ट देखने को मिल रहा है उसमें आप सभी को यहाँ पर लगाना है। चलिए मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार इसको यहाँ पे अटैच करना होगा। तो दोस्तों अभी देख सकते हो यहाँ पर हमारे पास USB का जो पोर्ट यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इसमें चलिए मैं इसको यहाँ पर अपना डाटा केबल को जो है यहाँ पे आपको सिंपल पीछे लगा देना होगा। दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना डाटा केबल जो है एक टीवी के पीछे यहाँ पर मैंने लगा दिया है और अभी आपको स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा एक पोर्ट में मैंने यहाँ पर आपके स्क्रीन पर जैसे मैंने आपको दिखाना चाहूँगा, जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर मैंने अपना एक डाटा केबल का जो USB का पोर्ट है मैंने USB में लगा दिया है। आप देख भी सकते हो यहाँ पर मैंने अपना एक USB 2 में मैंने अपना एक डाटा केबल जो है इस डाटा केबल को मैंने USB के पोर्ट में कनेक्ट कर दिया है। और सिंपल चलिए अपने मोबाइल को भी इससे यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं ताकि जो यहाँ पर इसका जो कनेक्टिंग हो वो यहाँ पर हो सके। तो चलिए मैं अपने हाथ इसको कनेक्ट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स इसको कनेक्ट हो जाने के बाद से आप सभी को जाना होगा अपने मोबाइल की सेटिंग में। सिंपल सा मैं अपने मोबाइल की सेटिंग में जाता हूँ। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद से यहाँ पर आपको सर्च बार में यहाँ पर सर्च करना होगा USB, ठीक है। तो यहाँ पर USB टेथरिंग यहाँ पर आपको जो एक ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको कई सारे जो ऑप्शन जो है ब्लूटूथ के थ्रू यहाँ है और इंटरनेट टेथरिंग है, तो आप इसमें कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट नहीं कर सकते। ऐसे इसलिए क्योंकि यहाँ पर आप सभी को यहाँ पर सिर्फ इस वाले ऑप्शन पे जाना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा नो डाटा ट्रांसफर, PT और यहाँ पर फाइल ट्रांसफर, जिससे इस पर आप टैप करोगे ना तुरंत से आपका जो टीवी है वो यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। तो चलिए मैं अपना थोड़ा टाइम लगता है तो मैं अपना जो टीवी है उसको कनेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों माने चलिए मैंने अभी अपना YouTube चैनल जो है वो मैंने खोल लिया, मैंने सक्सेसफुली अपना जो अटैच कर दिया है अपना YouTube चैनल मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया, ठीक है। तो चैनल मैंने अपना ओपन कर लिया और इसमें चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ YouTube में चला कर दिखा सर भी एडवर्टाइज को यहाँ पर कट हो जाने देते हैं। और जो मेरा वीडियो है वो अभी आपको मैं अपने टेलीविजन पर चला दिखाना देखते हैं। यहाँ पर आपके सामने पर एक ऊपर साइड कास्टिंग का ऑप्शन जो है वो इनेबल हो चुका है और यहाँ पर आपके स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा या लिंक कोड की टीवी की लिंक कोड या अथवा एंड्रॉइड टीवी। तो आप यहाँ पर लिंक कोड पे ऑप्शन पे टाइप करते हैं, जैसे इस पर टाइप करेंगे तो आपका कोड यहाँ पर आ जाएगा। जो भी आपका टीवी का कोड रहे उसको सिंपल से यहाँ पर आपको डाल देना होगा।
तो मैंने अपना टीवी का कोड जो है यहाँ पर डाल दिया है। तो एंड्रॉइड यहाँ पर आपके सामने कुछ लिख के आ रहा है और अभी यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जो मेरे मोबाइल में है, तो वो अभी टीवी में भी यहाँ पर शो होने लगा। ठीक है, देख सकते हो जैसे कि यहाँ पर ये देख सकते हो मेरे टीवी में भी यहाँ पर ये चलने लगा है। और अभी यहाँ पर जो आपके स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा जो मेरा वीडियो है वो यहाँ पर भी चल रहा है। और देखिए यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर फास्ट करूँगा और मेरे टीवी में भी वहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर फास्ट हो चुका है। ठीक है, टाइमिंग भी यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से। और इसको चाहो यहाँ से आप पुश भी कर सकते हो, मैं आपको दिखाता हूँ पुश करके। तो यहाँ पर मैं इसको पुश करता हूँ, जैसा कि अभी यहाँ पर मैंने पुश किया और वहाँ पर भी पुश हो चुका है। ठीक है, तो अभी मैं यहाँ पर फिर से चालू करता हूँ और अभी यहाँ पर फिर से स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से अपने टेलीविज़न को आसानी से आप अपने मोबाइल को अपने टेलीविज़न में आसानी से आप प्रकाशित कर सकते हो और आसानी से अपने टीवी को मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हो, मोबाइल को टीवी से कनेक्ट कर सकते हो, जो भी है सारा कुछ है। चलिए मैं इसको अपना जो है दोबारा से दूसरी में प्ले करता हूँ। तो प्ले करते हैं दूसरी वीडियो, और दूसरी वीडियो में यहाँ पर मेरी जो वीडियो है वो स्टार्ट हो चुकी है और वीडियो में देखने को मिल जाएगा। और काफ़ी पुरानी वीडियोज़ जो है मेरे यहाँ पर देखने को मिल जाएगी और आसानी से मैं इसको ओपन कर रहा हूँ और तुरंत की तुरंत सारा कुछ डेटा यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप अपने टेलीविज़न को काफ़ी आसानी से आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर रख दिया और मेरा यहाँ पर मोबाइल से और डेटा जो है पूरी तरीके से कनेक्ट है और यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से एप्लीकेशन को आप यूज़ कर सकते हो। मैं यानी कि इस तरीके को आजमाऊंगा। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है कमेंट सेक्शन में जरूर से अपनी राय दीजिएगा, मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।